ये हो रहा है व्हील अलाइनमेंट, इसको चेक करेंगे कंप्यूटर की तरफ से। बैलेंसिंग देखना पड़ता है ना। आउट है कितना आउट है? 20 वाली चली है ना। हाँ ये अलाइनमेंट है। सही सही। तो सर जी ये व्हील अलाइनमेंट आउट थी, हमें पता नहीं था। अभी हमसे पूछेंगे कि भाई क्या सिस्टम है ना। फ्रंट इंडिविजुअल टॉक कि हम अलाइनमेंट चेक करेंगे दोबारा, उसको प्रिपेयर करेंगे लॉन्ग रूट के लिए। काफ़ी मसला होता है फिर जो है ना, ये जब आप लॉन्ग रूट पे चलते हैं तो आपको फिर वहाँ से पता चल जाता है कि क्या मसला है क्या नहीं है ना। व्हील आउट जा रहा होता है, बैलेंस आउट होती है, फ्यूल कंजप्शन बढ़ जाती है, काफ़ी सौ मसले वसाइल होते हैं। लाजमी चेक कर लिया करें अपने गाड़ी का। ये 1.6 डिग्री और अभी जाने 0 हो गया। ये भी अलाइनमेंट का यही प्रोसेस है। टोटल था -1 डिग्री 06, अभी हमने 0 कर दिया इसको। वैसा भी जो है ना उसको हम लॉन्ग ट्रिप पे ले जाएंगे। हमने ये गाड़ी पे राउंड मारा हमने चेकअप के लिए, तो माशाल्लाह अभी सीधी हो गई है। रास्ते में हमने इसको लेवल पे किया स्टीयरिंग को जो है ना। व्हील अलाइनमेंट के बाद आपको जो है ना इसको चेक करना पड़ता है स्टीयरिंग को। अभी स्टीयरिंग हमने चेक किया तो इसको हमने आपको ओके किया हुआ है। तो अभी आपको दोबारा दिखाते हैं इसको।